गाइस, आज मैं आपको 3 इम्पॉर्टेंट कफ सिरप के बारे में बताने वाली हूँ। I will start. Ascoril LS syrup is used to treat wet cough. Mucus color is yellow. Adult dose is 10 ml 2 teaspoon 3 times a day. तो बेसिकली एस्कोरिल LS सिरप गीली खांसी में इस्तेमाल होता है और जब म्यूकस कलर जो है यानी कि जो बलगम कलर जो है येलो कलर का, जब पीला कलर का जब मुंह से बाहर आता है तो उन केसेस में जो है ये कफ सिरप प्रिस्क्राइब की जाती है। और साथ ही साथ ये सीजनल एलर्जी वाली खांसी में भी ये कफ सिरप प्रिस्क्राइब की जाती है। जब पेशेंट की आंखों से पानी आना, नाक से पानी आना, गले में खराश होना यानी कि थ्रोट इरिटेशन होना, उस टाइम भी ये जो है कफ सिरप इस्तेमाल की जाती है। एक दिन में 3 मरतबा जो है 10 ml करके दिया जाता है पेशेंट को। अगला सिरप है विस्कोडाइन डी सिरप। इस यूज टू ट्रीट ड्राई कफ। एडल्ट डोज इज 10 ml 2 टीस्पून 3 टाइम्स अ डे। अब ये जो सिरप है सूखी खांसी में इस्तेमाल होती है। एक दिन में 3 मरतबा 10 ml करके दिया जाता है। अगला सिरप है सिरप ब्रोजेडेक्स। इस यूज टू ट्रीट वेट कफ। म्यूकस कलर इज माइल्ड येलो एंड वाइट। COPD डिसीज वाली कफ वाली खांसी में भी दी जाती है। अस्थमा वाली कफ वाली खांसी में भी दी जाती है। एडल्ट डोज इज 10 ml 2 टीस्पून 3 टाइम्स अ डे। ये जो ब्रोजेटेक्स सिरप है वो गीली खांसी में दी जाती है। जो खांसी जो है बेसिकली गीली होती है और म्यूकस कलर होता है हल्का सा येलो एंड मोर कंटेंट रहता है वाइट कलर का। उन केसेस में ये जो है ब्रोजेडेक्स दी जाती है। अस्थमा वाली खांसी में भी दी जाती है जिसमें पेशेंट जो है टॉलरेट नहीं कर पाता, उन वाली खांसी में ये जो है सिरप ब्रोजेडेक्स दी जाती है। और COPD वाली डिसीज वाली खांसी में भी दी जाती है। COPD क्या है? COPD डिसीज एक डिसीज है जिसमें जो है पेशेंट को ब्रोंकाइटिस और एम्फीसीमा हो जाता है, जिसके कारण पेशेंट को जो है सांस लेने के तकलीफ के साथ साथ खांसी भी होती है। अब यहाँ पर जो है ब्रोंकाइटिस क्या है, यानी कि जो हमारा ब्रोंकस होता है वो इन्फ्लेम्ड हो जाता है, यानी कि उसमें सूजन आ जाती है। उन वाली खांसियों में भी ये दी जाती है और इसमें जो है पेशेंट को जो है सांस लेने में काफ़ी तकलीफ़ आती है। एम्फीसीमा, इसमें क्या होता है, एल्वियोलाई जो हमारे लंग्स के अंदर है, जिसे हम अनदर नाम से टाइनी सेक से कहते हैं। ये टाइनी सेक का काम क्या होता है, गैस को एक्सचेंज करना। समटाइम्स ये टाइनी सेक क्या हो जाते हैं, इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं एंड एनलार्ज हो जाते हैं। तो जिसके कारण उन वाली बीमारियों में भी खांसी का जो तकलीफ़ आता है उनमें भी ये जो है सिरप ब्रोजेडेक्स दी जाती है। 10 ml करके एक दिन में 3 मरतबा दी जाती है पेशेंट को ठीक होने के लिए। उन वाली खांसी में भी दी जाती है। तो और भी दवाओं के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें।